डैम कहाँ पे है? ये है ना संडे मार डैम है ये। संडे मार डैम। जी जी जी। ये कब का बना हुआ है? ये मेरी सोच से भी पहले। #video20 The 4th of December, Monday. गुड मॉर्निंग गाइस। रात गाड़ी लग गई थी मेरे बाबा से, वर्कशॉप देने अभी जाके, और अपनी ई सिम जो थी उसको हमने अब एक्टिव कराना है दूसरे फ़ोन के लिए। तो पहले सिम वाला काम कर लेते हैं, उसके बाद फिर कार वर्कशॉप में देते हैं। गाड़ी हमें कल मिलेगी वापस। अभी हमने ड्राइव बुक करा ली है, बस चलते हैं घर की तरफ। गाड़ी का बम्पर चेंज होगा और ये लाइट चेंज होगी। The next day, ये जी मुझे लास्ट मैच डे में इंजरी आया था। going to receive car. गाड़ी हम वापस ले आए हैं, शॉट लिया नहीं है मैंने वहाँ पे, जहन में नहीं रहा, तो अभी चल रहे हैं वापस हम लोग। गाइस इट्स ग्रोसरी टाइम। आज का दिन भी मैंने बाहर ही गुजार दिया है और अभी हम चलेंगे घर। just looking like a wow. The next day, अभी हम लोग चलेंगे, अपना क्रिकेट बैट जो है उसकी बैंडेज करवाएंगे। चेक कर लूँ, किट पड़ी है पीछे, पड़ी होनी चाहिए। या किट तो पड़ी है। बैट दे दिया हम लोगों ने, 2 घंटे बाद मिलेगा हमें वापस। For hours later. गाइस हम लोगों ने बैट रिसीव कर लिया है। अब हम लोग करेंगे शुगर, पर आज नहीं, कल। The next day. शेर को समझाने की जरूरत नहीं है कि शिकार कैसे करते हैं रवि। इस खेल के तो हम पुराने खिलाड़ी हैं। As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left, 'cause I've been blasting and laughing. जल्दी आ मेरे मोबाइल के, जल्दी आ इधर आ, जल्दी। इसने वहाँ से लड़के को बुलाया है, बॉल इसकी गिरी है यहाँ पे, कहता जल्दी आ मेरा मोबाइल गिर गया। वो ये बॉल उठवानी थी। इधर भाई आपके साथ मोए मोए हो गया ना? आपके साथ मोए मोए हो गया? ये मतलब क्या? मतलब मेरा मोए मोए वो सामने पड़ी है उधर अंदर। लोग बुलाते हैं GOAT 369 80 80 बस। 369। वो इसके दोस्त से बुला रहे हैं, वो वहाँ से आवाज़ें मार रहे हैं। हाँ अब हम लोग अपने बॉयज़ के साथ जाएंगे नेज़ाबाजी में, जहाँ पे हमारा क्लब भी दौड़ेगा। एक पास now our crew is visiting a Dan nearby. चौधरी साहब आ गए हो? जी जी आ जाओ। अंदर आ जाओ। आज अंदर आ जाओ। डैम कहाँ पे है? ये है ना संडे मार डैम है ये। संडे मार डैम। जी जी जी। ये कब का बना हुआ है? ये मेरी सोच से भी पहले। सोच से भी पहले। मतलब किसी तंग तो नहीं आया तुम? जी मतलब किसी तंग तो नहीं आए? नहीं नहीं नहीं, तंग नहीं आया, घबरा गया हूँ। घबरा गए? घबराना नहीं है, सबसे पहले आपने घबराना नहीं है। फट गई है। प्रोग्राम तो बढ़ गया। मतलब विच बढ़ जाता है प्रोग्राम के। जी मेरे दिलदार आए नहीं करे बहुत आसराम प्यारे आंदा बड़े दूर तो मंजर बार आए नहीं। चिट्टे दंद मोतियां वांग चमकन बा मारदे जुल्फां सवार आए नहीं। रारा जांदे हो गए दीवाने सब चंगिया भलियां दियां मत्तां मार आए। क्या बात। जियो जियो। क्या बात है सर, क्या बात है सर। Subscribe to my channel.